Myself, Dr. Damayanti G. Badhga, Training and Placement Officer of Asain Patel Institute of Technology and Research Center, Umrak, welcome you all in behalf of our institute. Now in this pandemic, when our youth is worried and confused in this pandemic as they are going to complete their graduation and worried for employment, at that time our institute is with our students to guide and motivate them. Our institute organizes many technical events consistently for students to gain knowledge in various aspects of life. Today, training and placement cell of our institute is organized this webinar to boost confidence of students and make them aware about training and recruitment process in various government sectors. I am here to welcome Mr. Hemant Shah sir, one of the leading personality in Banking Academy with us to guide our students. But before giving speaker introduction, I would like to share few words about our institute. As principal sir is busy with some important work, so sir conveyed best wishes, and on behalf of principal sir, I will convey some words about our institute. Vidya Bharati Trust is the name associated with the education for more than 3 decades near Bardoli of Surat district, and has now evolved as a symbol of quality education dedicated to nurture the talent and aspiration of the bright youth of our nation. Asain Patel Institute of Technology and Research Center Degree College is a premier institute approved by the All India Council of Technical Education EICT New Delhi and affiliated with the Gujarat Technological University GTU Ahmedabad. Our institute leading with more than 540 admission compared to nearby engineering colleges because of the quality education, expert and experienced faculty with PhD and postdoc degrees from various reputed IIT, NITs and universities. In last 9 years of our institute, students achieved more than 13 gold medal consecutively. Institute is also actively participate in various technical and non-technical activities for society and nation development. So we can say that Asain Patel, which is one of the best institute, technical institute in engineering field, is organizing this event for our students. Now I will request Professor Devarshi Nayak sir to share few words about computer science and engineering department, and then give introduction of speaker to start the session. Devarshi sir, please. Thank you, ma'am. Hello, everyone. This is Devarshi Nayak, Assistant Professor in Computer Science and Engineering Department. So I would like to share some insight of Computer Science and Engineering Department. So it is the integral part of SNPIIT and RC aims at bringing out technical and inherent talents of youth engineer. The department established in 2008 with intake of 60. The department has 6 well-equipped laboratory. Department has secured 2 gold medals at GTU level, that is university level. Thus, department will be a great choice of future engineers to get in highly paid profession, that is computer science and engineering. So now, without wasting time, I would like to introduce our today's speaker, Mr. Hemant Shah. So Mr. Hemant Shah sir is the senior faculty of Banking Academy. He is having vast experience of 10 years in competitive exam field. Sir's biodata has very long list, so I would like to continue with today's session, as our today's topic is government job opportunity in various competitive examination. So I request our today's eminent speaker, Mr. Hemant Shah. Hello. A very special good morning to everyone. Am I audible? Yes, sir. Okay, okay. सबसे पहले तो मैं हेमंत शाह आप सब लोगों का बैंकिंग एकेडमी की ओर से सब लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ. वेलकम एवरीवन. सेकंड चीज, बिफोर स्टार्टिंग द सेशन, लेट मी क्लियर वन थिंग वेरी वेरी क्लियर कि नो डाउट आप लोगों को बताया होगा कि आज कहीं एक स्पेशल सेमिनार, एक वेबिनार, बराबर. अगर यही चीज फिजिकल फॉर्म में होती तो हम बोलते सेमिनार, बराबर.
और अब डिजिटाइजेशन के अंदर चल रहे, तो कहीं ना कहीं हम बोल रहे वेबिनार है। चलो नो डाउट आपको बोला होगा एक वेबिनार है, लेकिन मैं बिल्कुल क्लियर कर देता हूँ, लाइक ये कोई ऐसा नहीं होने वाला है कि कोई स्पीकर आएगा और एक डेढ़ घंटा अपने बारे में बात करके चला जाएगा। जनरली ऐसा ही होता है, बराबर, कि भाई सेमिनार का मतलब क्या होता है, कोई एक एक्स वाई जेड पर्सन आएगा, उसके बारे में एक एक डेढ़ घंटा बात करके चला जाएगा। तो आज के सेशन के अंदर हम लोग बिल्कुल भी ऐसी बातें नहीं करेंगे, पर इतना मैं आपको जरूर बताना चाहूंगा कि आज का ये अपना जो भी छोटा सा सेशन होगा, लगभग 50 से 55 मिनट के अंदर सेशन को खत्म कर देंगे, बराबर। हाँ, तो उसके अंदर वी विल ओनली टॉक अबाउट द आप लोग आने वाले फ्यूचर के अंदर एज ए ग्रेजुएट स्टूडेंट अपने करियर को कहां पर प्रोजेक्ट कर सकते हो। सो हम लोग उसी के रिगार्डिंग बात करेंगे, और इतनी सारी मैं आपको हो सकता है नई नई चीजों के बारे में बताऊंगा, हो सकता है वो आप अपनी लाइफ में कहीं पहली बार सुनते होंगे। तो दिस इज नॉट लाइक कोई मार्केटिंग मार्केटिंग नहीं है, लेकिन मैं इतना श्योर आपको बता सकता हूं कि दिस कैन बी अ मार्केटिंग ऑफ योर करियर। आप अपने करियर को आने वाले फ्यूचर के अंदर कहां पर मार्केट कर सकते हो, हम हमारे करियर को एज ए इंजीनियरिंग स्टूडेंट कहां देख सकते हैं, तो उसके रिगार्डिंग बात करेंगे। सेकेंड चीज, हाँ, ये सेशन में जो भी आज हम बात करेंगे, तो देखो वैसे तो यू ऑल गाइज आर टेक्निकली आप लोग बहुत साउंड हो, बराबर। तो एक चीज होती है कि जहां आप चाहते हो तो अपने टेक्निकल फील्ड में आगे बढ़ के ही एक करियर बनाओ, लेकिन यहां पर कुछ चीजें थोड़ी अलग होगी। सो ऐसा भी बिल्कुल नहीं है कि आज हम लोग एज ए कंप्यूटर साइंस वाले गाइस है तो हमारे पास एक ही ऑप्शन है कि मैं आगे कंप्यूटर इंजीनियरिंग में ही आगे बढ़ूं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बहुत सारी चीजें ऐसी है वो लाइफ में आप कर सकते हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि भाई आज हम लोग टेक्निकल फील्ड में जुड़े हैं तो अब मेरे पास एक ही ऑप्शन है कि टेक्निकल फील्ड में ही आगे जाना, ऐसा बिल्कुल बिल्कुल जरूरी नहीं है। तो आज हमारे सेशन के अंदर हम जो भी बात करेंगे 50-55 मिनट के अंदर, दैट वुड बी अ समथिंग थोड़ा नॉन टेक्निकल भी होगा। हाँ, टेक्निकल के बारे में भी थोड़ी थोड़ी मैं बातें करूंगा, लेकिन ज्यादा जो फोकस होगा ना वो मेरा होगा नॉन टेक्निकल फील्ड के ऊपर, कि आगे जाके नॉन टेक्निकल फील्ड के अंदर अगर हम अपने करियर को चाहेंगे तो कहां कहां अपने करियर को प्रोजेक्ट करेंगे। पर स्पेशली देखो टॉपिक को नाम दिया है कि करियर अपॉर्चुनिटीज इन गवर्नमेंट सेक्टर, यानी आपको बहुत पहले तो पता चल चुका है कि जो भी मेरी ओर से आपको बातें होने वाली है दैट इज प्योरली अबाउट द गवर्नमेंट सेक्टर, कि गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर हम जैसे ग्रेजुएट लोग हैं अगर अपने आप को करियर देखना चाहते हैं तो हम कहां प्रोजेक्ट कर सकते हैं, तो उसके रिगार्डिंग बात करेंगे। अब सेकंड चीज है, आपके दिमाग में चलता होगा कि सर व्हाई यू आर टारगेटिंग द गवर्नमेंट सेक्टर, बराबर। तो अब आपको देखो लास्ट एक डेढ़ साल से ये जो कोरोना पैंडेमिक चल रहा है, बराबर, तो ये पैंडेमिक ने अच्छे अच्छे लोगों को रियलाइज करवा दिया है कि एक गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर करियर होने का इंपोर्टेंस क्या होता है, बराबर। क्योंकि आपको पता है इतना बड़ा कोरोना पैंडेमिक चल रहा था, उसके बावजूद भी इकलौता पूरे इंडिया के अंदर एक ऐसा सेक्टर था जहां पर जितने भी एम्प्लॉय जुड़े थे, चाहे वो अपने काम पे गए हो नहीं गए हो, कहीं पर भी हो, उनका जो सैलरी वाला मीटर है ना वो लगातार चल रहा था। कभी कोई गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में ऐसी बातें नहीं होती है कि भाई एक काम करो, अभी 3 महीना तो पूरा लॉकडाउन चला है तो हम आपको ये महीने खाली 10,000 रुपया ही देंगे, या तो 3 महीने सैलरी आपको नहीं मिलेगी और अगले वाले मंथ में हम समझ लेंगे, ऐसी चीजें गवर्नमेंट सेक्टर में नहीं होती है, बराबर। तो देखो बहुत सारे एडवांटेज है गवर्नमेंट सेक्टर में, व्हाई यू आर टारगेटिंग द गवर्नमेंट सेक्टर, एडवांटेज तो बहुत सारे, लेकिन एडवांटेज के बारे में बात करेंगे तो जो मेन मैसेज मुझे आपको कन्वे करना है, जो चीजें मुझे आपको बतानी वो मैं नहीं बता पाऊंगा। तो वैसे तो आप लोग इतने तो मैच्योर इनफ हो कि एडवांटेज अपने आप समझ सकते हो कि व्हाई वी आर टारगेटिंग द गवर्नमेंट सेक्टर, और मैं समझता हूं तब तक देखो भाई सैलरी तो बात की बात है, लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर को टारगेट करने का पीछे का जो सबसे बड़ा रीजन है ना वो होता है लॉन्ग टर्म गेन, बराबर। आज देखो हम लोग क्या कर रहे, तो आज हम लोग देखो नो डाउट अब आने वाले फ्यूचर के अंदर हो सकता है अभी सारे बच्चे जुड़े हैं वो अपने पास थर्ड ईयर वाले फोर्थ ईयर वाले बच्चे होंगे, तो आने वाले फ्यूचर के अंदर कहीं ना कहीं वो लोग ग्रेजुएट होने वाले, बराबर। तो सीधा हिसाब है कि देखो अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट एक ही टारगेट होगा कि बस कुछ भी करके अब तो पैसा कमाना है, बराबर। हम एक ही टारगेट के साथ आगे बढ़ रहे हैं कि चलो भाई आने वाले फ्यूचर में, आने वाले 3-4 महीने के अंदर, आने वाले 1 साल के अंदर मैं कहीं ग्रेजुएट होने वाला हूं, तो अब 2 पैसा कैसे कमाएंगे, बराबर, वो हमारा बेसिक टारगेट है।
और दो पैसा कमाने के चक्कर में हम क्या करते हैं पता है? जैसे मानो अभी हम लोग फ्रेशर है, बराबर, तो क्या करेंगे, मार्केट में जाएंगे, जंप लगाएंगे, कोई अपने को 12-15 हजार सैलरी देगा, कोई मानो 20 हजार सैलरी देगा, तो हम क्या करते हैं, बस फटाफट एक्सेप्ट करके उसके ऊपर काम करना स्टार्ट कर सकते, कर देते। अब देखो इसमें कुछ भी गलती नहीं है, सीधा हिसाब है भाई, आज इतना हम लोगों ने पढ़ाई की तो उसके पीछे का रीजन भी वही है कि दो पैसा मुझे कमाना है। लेकिन पहली तो मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट ये है कि देखो आप कोई भी फील्ड में जाते हो, बराबर, कोई भी फील्ड में आप लोग अपना करियर को बनाओ, तो प्लीज आप पहले ये शॉर्ट टर्म गेन है ना उसके पीछे मत भागिएगा, आप देखो कि उसका लॉन्ग टर्म फ्यूचर क्या है, लॉन्ग टर्म क्या है, आगे जाके उसका मुझे करियर में कहां बेनिफिट मिलेगा, इसके बारे में सोचना हमारे लिए अभी सबसे ज्यादा मैटर करेगा। क्यों? क्योंकि देखो अभी तो हम लोग बिल्कुल फ्रेश है, नए हैं, यंग ब्लड है, तो कोई अपने से 10 घंटा 12 घंटा भी काम करवा लेगा तो हम बिल्कुल सोचेंगे नहीं, क्योंकि नए हैं, अभी जोश है, एक जुनून है, एक जज्बा है। लेकिन यही चीज आपको सोचनी पड़ेगी कि आने वाले फ्यूचर के अंदर जब मैं 42-45 साल का होऊंगा, उसके बाद डेफिनेटली इतना एफिशिएंटली काम नहीं कर पाऊंगा जितना एफिशिएंटली अभी काम कर रहा हूं। तो इन दैट सिनेरियो जहां पर भी आप काम करोगे, क्या वो आपको संभाल के रखेगा? ये चीजों के बारे में सोचना है ना, वो बहुत ज्यादा मैटर करता है। अब देखो ये चीज है ना, वो गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर आप जाते हो तो आपको पता है यहाँ पर एक जो सबसे बड़ी आपको श्योरिटी मिलती है ना, वो लॉन्ग टर्म फ्यूचर। यानी एक बार देखो सेक्टर के अंदर अगर हम लोग एंट्री ले लेते हैं ना, तो अंटिल एंड अनलेस यू रिटायर, जब तक रिटायर नहीं होते हैं ना, तब तक हमें अपने करियर के बारे में 1% का भी विचार नहीं करना है कि सर आगे जाके मेरा फ्यूचर क्या। ये सबसे बड़ा एडवांटेज है। देखो भाई पैसा तो है ही है, पैसों के बारे में भी हम डिस्कशन करेंगे, लेकिन सबसे बड़ा जो एडवांटेज है वो आपका लॉन्ग टर्म गेन है, एक लॉन्ग टर्म फ्यूचर है, एक पीछे वाला फ्यूचर है ना, उसको हमें सेव करना। तो प्लीज जब भी आप लोग देखो भाई करियर के अंदर दो पैसा कमाने लगते हो ना, तब पहली मेरी, फिर आगे जाके कहीं ऐसा रियलाइज नहीं होए कि यार ये तो मैंने गलती कर दी, इससे तो बेटर और कहीं जगह पर मेरा करियर बनाता तो और आगे जाके बेनिफिट मिलता। तो ये चीजों के बारे में आपको सोचना है, बराबर। चलो अब देखो बात करते कि आज हम लोग इतनी पढ़ाई कर रहे हैं, जैसे मानो स्कूल में हमें 12 साल पढ़ाया गया, बराबर, सब लोग 1 से 12 स्कूल में पढ़े हो, उसके बाद आई थिंक हो सकता है 4 साल हम लोग इंजीनियरिंग में बिता रहे, टोटल 16 साल की पढ़ाई, बराबर। अब 16 साल आज हम लोगों को पढ़ाया जाता है तो देखो उसके पीछे का क्या रीजन है, व्हाट इज द रीजन, व्हाट इज द मोटो। तो मैं समझता हूं तब तक देखो हमें इतना पढ़ाया जाता है ना, तो उसके पीछे का एक ही जो गोल है क्या, कि बच्चे को फिनेंशियली इंडिपेंड करना, बच्चा कल उठ के दो पैसा कमा पाए, मार्केट में उसको दो लोग जाने, उनकी मार्केट में वैल्यू हो, दो लोग उनको पहचाने, उनको रिस्पेक्ट मिले, यही सिंपल मोटो है। इसीलिए देखो आज भी हम लोग बड़े लोगों को जाके मिलते हैं ना, बुजुर्ग लोगों के पास जाके मिलते हैं ना, तो आज भी हमें वो लोग एक ही एडवाइस देते, क्या देते पता है, हम तो हमारी लाइफ में नहीं पढ़ पाए पर आप जरूर पढ़िएगा और एक अच्छा करियर बनाइएगा। चलो ये बात हम जनरली आज भी सुनते और काफी सालों पहले से और सुनते ही आ रहे हैं। अब सोचने वाली बात यह है कि मेन टारगेट क्या था, कि हमें अपने आप को फिनेंशियली इंडिपेंडेंट बनाना, दो पैसा कमाना है, वो अपना मेन पर्पस था एजुकेशन सिस्टम का। लेकिन अब सोचने वाली बात यह है कि जब भी ये सिस्टम से हम बाहर निकलेंगे तो क्या आपके हाथ में ऐसा कुछ होगा, कोई मार्केट में आपको स्टार्टिंग में 30,000, 50,000, 60,000, 70,000 सैलरी देने वाला कोई मिलेगा आपको? उसके बारे में हमें अपने आप को सोचना है ना। और ऐसा विचार, तो ऐसा विचार देखो आज तक हमारी लाइफ में कभी हमने ऐसा विचार किया ही नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो हमारी मेंटालिटी क्या होती है, तो हमारी मेंटालिटी अभी क्या है, फिनेंशियली इंडिपेंडेंट के ऊपर नहीं है। अभी हमारी तो एक ही मेंटालिटी है, क्या, कि भाई इंजीनियरिंग में एडमिशन लिया है तो कुछ भी करके सर अभी तो 4 साल मुझे कुछ सोचना है नहीं, पहले इंजीनियरिंग खत्म करने दो, उसके बारे में वी विल थिंक अबाउट, उसके बारे में कुछ आगे का सोचेंगे, ये सोच है हमारी। पर उसके पीछे तो देखो, उसके पीछे मैं एक सिंपल रीजन बताता हूं, क्या है पता है, हम लोगों की मेंटालिटी क्या है कि जब भी कोई एक सिस्टम में एंट्री लेते हैं ना, तब हम लोग मेंटली एकदम प्रिपेयर होके चलते। जैसे मानो मैं एक एग्जांपल देता हूं, जैसे हम लोग देखो भाई स्कूल में पढ़ाई करना स्टार्ट करते हैं तो हमारी मेंटालिटी क्या है पता है, स्कूल में जाते हैं तो एक ही मेंटालिटी है कि भाई मुझे 12 साल तक तो पढ़ना ही है, यहां पर सीधा हिसाब है, मेंटली प्रिपेयर है,
क्योंकि जब से एंट्री लेते हैं तब से आपके दिमाग में मैसेज डाला गया है कि भाई स्कूल है तो बच्चे को एक से लेके 12 स्टैंडर्ड तक 12 साल तक स्कूलिंग करनी है। कभी हमारे दिमाग में ऐसा विचार नहीं आता है कि यार 12 साल की स्कूल को अगर मुझे 6 साल में कंप्लीट करनी है तो क्या इज इट पॉसिबल, ऐसा विचार कभी आता ही नहीं है क्योंकि हम मेंटली इतने प्रिपेयर्ड हैं। फिर आगे जाके मानो आप लोगों ने एडमिशन लिया इंजीनियरिंग के अंदर, आप कंप्यूटर साइंस के अंदर आए, अगेन आप लोग मेंटली प्रिपेयर्ड हो। क्या प्रिपेयर्ड हो? कुछ भी हो जाए 4 साल तो मुझे कंप्यूटर साइंस में बिताना है, तब जाके मैं ग्रेजुएट होऊंगा, मुझे एक बहुत अच्छी डिग्री मिलेगी। मेंटली प्रिपेयर्ड है। कभी ऐसा विचार नहीं आया कि अगर ये कंप्यूटर साइंस के इंजीनियरिंग, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग को अगर मुझे 4 साल की जगह 3 साल में खत्म करना हो, 2 साल में खत्म करना हो तो क्या मैं कर सकता हूं? ऐसा कभी सोच नहीं रहे क्योंकि अगेन हम लोग मेंटली प्रिपेयर्ड है कि यहां आए तो 4 साल तक तो कुछ सोचना ही नहीं है। यहां पर देखो हम बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, बराबर। चलो कोई बात नहीं, देखो आए हैं लेकिन अब आने के पीछे का आप रीजन तो समझो कि आज मैं कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में एडमिशन लेके, वॉट एवर एक्स वाई जेड, आप कोई भी ग्रेजुएशन के फील्ड में, बराबर, एडमिशन लेके बैठा हूं लेकिन जब यहां से बाहर निकलूंगा तो क्या, उसके बारे में हमने आज तक विचार नहीं किया है। और ये देखो एक ऐसा क्वेश्चन है, सुन लेना, आज हमारे सामने आने वाले फ्यूचर के अंदर एक सबसे बड़ा जो चैलेंजिंग क्वेश्चन बनता है ना वो यही बनेगा आगे जाके कि सर व्हाट आफ्टर ग्रेजुएशन, के ग्रेजुएशन करने के बाद क्या। और ये इतना हैवी क्वेश्चन है कि ये चीज आप दो लोगों से मार्केट में जाके पूछोगे ना तो उनका आंसर लोगों के पास नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो उनके दायरे के बाहर है। जैसे मानो देखो, आप एक दूसरा एग्जांपल देता हूं, जैसे मानो आप स्कूल में 10वीं पास की पर आप क्या करते हो, दो लोगों से एडवाइस लेने जाते हो, दो लोगों से सजेशन लेने जाते हो कि भाई अब मुझे क्या करना चाहिए, तो कोई भी बंदा होगा दुनिया का वो आपकी मार्कशीट को देखेगा, उसके परसेंटेज को देखेगा और आपको गाइड करेगा और सीधा बोलेगा अच्छे परसेंटेज है तो वो क्या बोल देगा, क्या बोल देगा, हाँ अगर अच्छे परसेंटेज है तो वो आपको ऐसा बोल देगा कि भाई तू साइंस ले ले। और अगर एक बंदा नॉर्मल होगा तो उनके लिए आर्ट्स कॉमर्स वगैरह सब कुछ है ही है। Then, अब ये क्वेश्चन का आंसर उन लोगों ने क्यों दिया, बिकॉज ऑफ वो उनके दायरे में है। अगर यही चीज हम लोग देखो 12वीं पास करने के बाद दो लोगों से एडवाइस लेने जाते हैं कि भाई आगे मुझे क्या करना चाहिए, तो अगेन वो लोग क्या करेंगे, आपकी मार्कशीट को देखेंगे, अगेन परसेंटेज देखेंगे और थोड़ा सा आइडिया लगाएंगे कि भाई तुझे एक काम करना चाहिए, ये समथिंग कॉलेज में तू एडमिशन ले ले, ये अच्छी कॉलेज है, तेरा काम हो जाएगा, आपको गाइड कर देंगे। लेकिन यही चीज आप अपनी ग्रेजुएशन की डिग्री उन लोगों के पास आप अब दोबारा लेके जाइएगा और उनको बताइएगा मैं एक बहुत बड़ा इंजीनियर बन चुका हूं, अब मुझे क्या करना चाहिए, तो इनका आंसर उन लोगों से आपको मिलने वाला नहीं है क्योंकि अब वो उनके दायरे के बाहर है। क्यों? क्योंकि अब क्या है पता है, अब पैसे कमाने की बात है। अभी तक तो क्या था, एक सिस्टम में से दूसरी सिस्टम में जाना था तो ठीक है वो आपको गाइड कर देंगे, लेकिन जब पैसे कमाने की बारी आएगी ना तब कोई आपके पास खड़ा नहीं रहे। तो इसका मतलब ये हुआ कि व्हाट आफ्टर ग्रेजुएशन इतना बड़ा चैलेंजिंग क्वेश्चन है ना, तो इसका आंसर तो हमें राइट नाउ अभी अपने आप मैच्योरिटी बता के ढूंढना पड़ेगा। लोगों से एडवाइस लेने जाएंगे तो वही होने वाला है, आंसर नहीं होगा। तो आज देखो हम लोग वही चीजों के बारे में डिस्कशन करेंगे कि सर ये सब चीजों के बारे में कैसे सोचेंगे, हम अपने करियर को कहां प्रोजेक्ट करें, हमारे पास आने वाले फ्यूचर के अंदर कौन कौन सी अपॉर्चुनिटीज है, तो उसके बारे में बात करेंगे। तो देखो पहली तो चीज है वो, आप चाहो तो अगर टेक्निकली बहुत साउंड हो तो आप अपने टेक्निकल फील्ड में आगे बढ़ो, कोई इसमें 1% भी गलती नहीं है, सुन लेना। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको कहीं ना कहीं रियलाइज होता है कि यार कंप्यूटर इंजीनियरिंग में पता नहीं, एडमिशन तो ले लिया, आगे जाके मेरा क्या होगा मुझे भी पता नहीं है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, बहुत सारी चीजें आपके पास है लेकिन आपको थोड़ा एक्सप्लोर करना पड़ेगा। एक्सप्लोर, हमें अपनी मैच्योरिटी बता के अपने करियर को कहां ले जाना है वो अभी राइट नाउ सोचना पड़ेगा। दिस इज द प्रॉपर टाइम टू थिंक अपॉन दैट। इससे बेस्ट टाइम आपके पास यहां से कुछ नहीं हो सकता क्योंकि आप लोग थर्ड ईयर के स्टूडेंट हो, आप लोग फोर्थ ईयर के स्टूडेंट हो, अभी करियर के बारे में नहीं सोचोगे तो कब सोचोगे। जैसे हम लोग देखो न्यूज़पेपर के में अंदर पढ़ते हैं कि 21 साल की लड़की है वो आईएएस ऑफिसर बन जाती है,
हम न्यूज़पेपर में पढ़ते हैं कि 20 साल के लड़के हैं वो वर्ल्ड कप जीत के आते, तो उसके पीछे का रीजन तो वही होगा ना, उसने कभी ना कभी तो अपने करियर के बारे में एक सर्टेन टाइम ऐसा आया होगा वहां प्लान किया होगा। ऐसा तो है नहीं कि भाई चलो आज आपको भी विचार आया कि मुझे आईएएस ऑफिसर बनना है, सपोज मैंने विचार किया और 2 महीने के अंदर आईएएस ऑफिसर बन जाओ, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं। मेरे मन में विचार आया कि मुझे क्रिकेटर बनना है पर आज से मैंने प्लानिंग किया और 2 महीने में क्रिकेटर बन जाओ, ऐसा तो होगा नहीं। लाइफ के अंदर एक ऐसा भी सर्टेन टाइम होता है जहां पर आपको अपने आप को करियर को आगे बढ़ाने के लिए कुछ डिसीजंस लेने पड़ते हैं, बराबर। तो मैं समझता हूं तब तक देखो ये आपके पास एक बहुत राइट टाइम है जहां आपको सोचना पड़ेगा कि आगे क्या, अदरवाइज वही चीज होगी। क्या पता है इंजीनियरिंग तो खत्म हो जाएगा और बाद में वहीं पर होगा कि सर अब मैं 2 पैसा कहाँ कमाऊं, जॉब कहाँ ढूंढूं, क्योंकि अल्टीमेटली तो 2 पैसा कमाना है, मार्केट में अच्छी एक जॉब मिले वो अपना टारगेट है, बराबर। तो पहला काम आपको देखो आज से क्या करना है कि आने वाले फ्यूचर में 2 पैसा में कहाँ कमाने वाला हूं उसके बारे में भी अभी से आपको राइट नाउ सोचना पड़ेगा। तो अब देखो मैं आपको बिना कुछ ज्यादा और बातें किए डायरेक्टली चलते पॉइंट के ऊपर क्या। तो अब देखो यहाँ पर मैं आज आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज के बारे में डिस्कस करूंगा कि आप जैसे ग्रेजुएट लोग गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर अगर अपना करियर देखना चाहते हो तो कहाँ कहाँ प्रोजेक्ट कर सकते हो, देखिएगा। तो सबसे पहले अगर मैं देखो सेक्टर वाइज बात करूंगा, देखो 50-55 मिनट का टाइम है तो मैं सारे गवर्नमेंट सेक्टर को तो टारगेट नहीं कर पाऊंगा, लेकिन राइट नाउ आपके लिए बेस्ट है मिनिमम टाइम में आप अपने करियर को कहां ले जा सकते हो तो उसके रिगार्डिंग बात करेंगे। बाकी देखो अगर मैं पूरे गवर्नमेंट सेक्टर के अपॉर्चुनिटीज की बात करूंगा तो कम से कम मेरे को 2.5 से 3 घंटे का टाइम चाहिए, पर उतना टाइम बिल्कुल नहीं आप दे पाओगे और उतना पेशेंसली हम बैठ भी नहीं पाएंगे सीधा सा हिसाब है, क्योंकि ऑनलाइन है, बराबर ना। तो इसलिए देखो मैं मैक्सिमम ट्राई करूंगा कि आपके लिए जो भी 4-5 सेक्टर बेस्ट है जहां चाहते हो, अगर मानो आज से भी आप सोचते हो ना तो आने वाले 6-8-10 महीने के अंदर आप अपने करियर को देख सकते हो, वैसी अपॉर्चुनिटीज के बारे में बात करेंगे। चलो अब देखो आप बोलोगे सर गवर्नमेंट सेक्टर तो आप बिलीव नहीं करोगे, वैसे भी देखो गूगल का जमाना है, ठीक है मेरे पे भरोसा करो नहीं करो मुझे नहीं पता है, लेकिन आप क्या करो मैं डेटा कोई बोलूंगा ना तो आप नोट करके आप गूगल पे सर्च कर लेना, तब मेरे पे थोड़ा 1% का भी भरोसा बैठेगा, बराबर। आप बिलीव नहीं करोगे एवरी ईयर गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर करीबन करीबन 2.5 से 3 लाख लोगों का रिक्रूटमेंट होता है, सुन लेना, एवरी ईयर 2.5 से 3 लाख लोगों का अलग अलग सेक्टर के अंदर रिक्रूटमेंट किया जाता है, बराबर। लेकिन वो पूरे रिक्रूटमेंट की तो बात नहीं करूंगा, हमारे लिए बेस्ट क्या है उसके ऊपर चलेंगे। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि सर उसके अंदर क्या, तो देखिए सबसे पहले मैं सेक्टर के बारे में जो बात करूंगा वो है हमारा बैंकिंग सेक्टर। अब देखना बैंकिंग सेक्टर के अंदर आप जैसे ग्रेजुएट लोगों के लिए बहुत बहुत अपॉर्चुनिटीज हर साल आती है, और ये सेक्टर को टारगेट करने के पीछे के देखो मेरे पास 2 स्ट्रॉन्ग रीजन है, मैं आपको इनके बारे में सबसे पहले क्यों बता रहा हूं। तो सबसे पहला जो रीजन है ना वो है नंबर ऑफ वैकेंसीज, कि गवर्नमेंट बैंकिंग सेक्टर के अंदर हर साल करीबन करीबन 40,000 से लेके 50,000 लोगों को हर साल रिक्रूट किया जाता है, एवरी ईयर 40,000 से लेके 50,000 पीपल आर रिक्रूटेड बाय गवर्नमेंट पब्लिक सेक्टर बैंक्स एवरी ईयर। ये सबसे पहला एडवांटेज, और दूसरा जो एडवांटेज है ना वो क्या है पता है, इनका जो रिक्रूटमेंट करने का जो प्रोसेस है ना वो इतना ट्रांसपेरेंट है कि अगर आप मानो कि आज से आपने सोचा कि मुझे गवर्नमेंट बैंक में एक अच्छा करियर बनाना है तो आने वाले 8 महीने में आने वाले 10 महीने में आप अपने करियर को वहां देख सकते हो। ये दूसरा सबसे स्ट्रॉन्ग रीजन है, वो सिस्टम का ट्रांसपेरेंसी, रिक्रूटमेंट करने का ट्रांसपेरेंसी है वो बहुत बहुत जबरदस्त है, आप बिलीव नहीं करोगे, मैं एग्जांपल के साथ बताऊंगा, बराबर। तो 2 स्ट्रॉन्ग रीजन मैंने बता दिया वो क्या है, एक तो वैकेंसी इतनी सारी, और सेकंड जो बड़ा रीजन है वो रिक्रूटमेंट करने का जो ट्रांसपेरेंसी है ताकि बच्चा उस पर भरोसा रख सके। बाकी जनरली देखो बच्चे की मेंटालिटी क्या होती है, हम लोगों की मेंटालिटी ऐसी होती है कि भाई गवर्नमेंट सेक्टर है
तो उसमें मेरा कुछ नहीं हो सकता। नहीं नहीं नहीं, आप वो आपके लिए ही है, आप जो चाहो वो कर सकते हो। डन। चलो अब पहले तो चलते हैं कि सर गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर हम जैसे ग्रेजुएट लोगों के लिए कैसी कैसी अपॉर्चुनिटीज होती है, देख लेना। अब यहां पर आपका टेक्निकल फील्ड भी आएगा, बिंदास बिल्कुल टेंशन मत लो। अब देखो वैसे बैंकों के अंदर तीन करियर ऑप्शन होते हैं। एक पहला ऑप्शन होता है जिसको हम लोग बोलेंगे बैंक असिस्टेंट, उसी को कभी कभी हम लोग क्लेरिकल पोजीशन भी बोलते हैं, बराबर। एक आता है बैंक क्लर्क, यानी कि उसको असिस्टेंट बोलते हैं। दूसरा आपके पास जो करियर ऑप्शन है गवर्नमेंट बैंकों में है वो दिस इज कॉल्ड, उसी को बोला जाएगा बैंक ऑफिसर, और बैंक ऑफिसर का ऑफिशियल नाम होता है पीओ, पीओ का फुल फॉर्म होता है प्रोबेशनरी ऑफिसर, बराबर। और तीसरी करियर अपॉर्चुनिटीज जो आपके पास बनती है वो है बैंक एसओ। चलो एक काम करो, मैं आपको एक छोटी सी मेरी पीपीटी है ना उसकी, उसको शेयर कर रहा हूं ताकि आप लोग समझ पाओगे। मैं खाली बोलते जाऊंगा ना, उससे बेटर है मैं मेरी स्क्रीन शेयर कर देता हूं, जहां पर आप लोग देखिएगा पीपीटी को देख पाओगे। चलो देखिएगा, हम बात कर रहे थे कि भाई गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर भी स्पेशली गवर्नमेंट बैंकों के अंदर जो रिक्रूटमेंट की बात कर रहे थे, उसमें मैं बात कर रहा था हमारे पास देखो तीन करियर अपॉर्चुनिटीज बैंकों में होती है। पहली जो अपॉर्चुनिटी है उसको हम बोलेंगे बैंक असिस्टेंट, यानी उसी को कभी कभी क्लेरिकल पोजिशन बोलते, आपको दिख रहा है देखिएगा। दूसरा बनता है वो बैंक पीओ, पीओ का मतलब प्रोबेशनरी ऑफिसर, उसी को हम लोग बैंक ऑफिसर बोलते हैं। और तीसरी करियर अपॉर्चुनिटी जो आपके सामने बनती है वो है बैंक एसओ, एसओ का फुल फॉर्म होता है स्पेशलिस्ट ऑफिसर। अब आप बोलोगे सर इसमें क्या आएगा, तो इसके अंदर आपका टेक्निकल फील्ड का नॉलेज सुन लेना। जैसे बैंकों के अंदर पूरी सिस्टम को मैनेज करने के लिए देखो सीधा है कि दे नीड अ सिस्टम इंजीनियर्स, उनको सिस्टम इंजीनियर्स की जरूरत पड़ती है। तो हर साल बैंकों के अंदर ये एसओ के अंदर एक रिक्रूटमेंट निकलता है जिसका नाम है आईटी ऑफिसर, बराबर। तो अगर आप चाहते हो तो देखो बैंक के अंदर अगर ऐसे किसी को लगता है कि नहीं सर मुझे टेक्निकल फील्ड में आगे बढ़ना है, तो गवर्नमेंट बैंकों में टेक्निकल फील्ड में आगे बढ़ने की भी आपके पास अपॉर्चुनिटी मिलती है, वो होता है बैंक एसओ, और उसके अंदर स्पेशली एक पोस्ट आता है आईटी ऑफिसर। मेरी बात आपको समझ में आ रही? तो आईटी ऑफिसर के लिए क्या होता है, तो देखो उनकी जस्ट सिंपल रिक्वायरमेंट होती है कि हमें ऐसे कैंडिडेट चाहिए, they have completed their engineering in computer science या तो IT, समझना। तो आप ये SO को भी टारगेट कर सकते हो। तो आप बोलोगे सर बाकी लोगों के लिए क्या, तो सुन लेना, अगर बैंक में आप लोग क्लेरिकल यानी कि असिस्टेंट लेवल या तो PO लेवल पे अपने करियर को प्रोजेक्ट करना चाहते हो तो वहां ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। वहां पर इतनी रिक्वायरमेंट है कि यहाँ आने वाला बंदा ग्रेजुएट होना चाहिए। तो इसका मतलब देखो आप लोगों के सामने एडवांटेज क्या है पता है, आप ये तीनों तीन को टारगेट कर सकते हो। क्यों? क्योंकि हम लोग ग्रेजुएट तो होने वाले, आने वाले तीन चार महीने में ग्रेजुएट हो जाएंगे, तो हम लोग क्लेरिकल पोजीशन और पीओ को तो टारगेट कर सकते हैं। लेकिन एडवांटेज हमारे सामने क्या है, एज बीइंग अ कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट हम एसओ को भी टारगेट कर सकते हैं। सो आपके पास पहली जो दो पोस्ट हो गई वो हो गई नॉन टेक्निकल, और एसओ हो गया वो आपका टेक्निकल पोस्ट हो गया, देख लेना। समझ में आ रही मेरी बात? तो ऐसी आपके पास तीन करियर अपॉर्चुनिटीज है, सुन लेना। अब बातें हैं कि सर ऐसे पहले तो रिक्रूटमेंट कौन कौन से होते हैं, देखना। अब मैं रिक्रूटमेंट के ऊपर चलता हूं। तो गवर्नमेंट सेक्टर बैंकों के अंदर जो रिक्रूटमेंट आता है उसमें जनरली तीन बड़े रिक्रूटमेंट होते हैं एवरी ईयर, तीन चीजों का रिक्रूटमेंट होता है। पहला जो रिक्रूटमेंट होता है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का रिक्रूटमेंट, SBI, सब लोग जानते होंगे, बराबर। हर साल आप बिलीव करो या नहीं करो, हर साल अकेली स्टेट बैंक ऑफ इंडिया उसके अंदर कम से कम 10,000 से 12,000 लोगों का रिक्रूटमेंट एवरी ईयर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया करती है। 10,000 से 12,000 लोगों का रिक्रूटमेंट, सोचिएगा आप कितना बड़ा नंबर। लेकिन पहली तो चीज है कि आज देखो हमारे पास इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटीज आती है, इतने बड़े गवर्नमेंट सेक्टर में रिक्रूटमेंट निकलते हैं, लेकिन पहले तो हमारे पास क्या कोई इंफॉर्मेशन ही नहीं है, लैक ऑफ अवेयरनेस, अवेयरनेस के नाम पे जीरो है। देखो हम गुजरात वाले बच्चे हैं ना, उनके सामने सबसे बड़ा चैलेंजिंग पार्ट ये है कि आज हमें कोई गाइड करने वाला भी तो नहीं है,
हम बस मेंटली वही सोचे कि बस टेक्निकल फील्ड में गए तो खत्म अपने लाइफ में, उसके अलावा कुछ नहीं कर सकता हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। सुन लेना, बहुत सारी चीजें ऐसी है जो आपने कभी सोची नहीं होगी, नहीं वैसी चीजें आप लाइफ में कर सकते हो, लेकिन आपको एक्सप्लोर करना पड़ेगा कि ऐसा कुछ भी मार्केट में चल रहा है। और हम कहां भागते पता, हम तो कहां भागते, जैसे मानो हमारा ग्रेजुएशन कंप्लीट होता है, मार्केट में जाते हैं, एक दो चार पांच सात महीना घूमते हैं, फिर बाद में रियलाइज होता है कि अब तो मेरे को कोई जॉब देने वाला नहीं है, फिर हम क्या करते, डेली न्यूज़पेपर लेके आते हैं ₹4 वाला, और वहां जाके डेली देखते कहां कोई वैकेंसी निकली है, हम वहां भागते। ये रियलिटी है, सुन लेना। और वहां वैकेंसी कितनी होगी, 2 होगी, 5 होगी, 7 होगी। हमें भागना है यहाँ पर जहां हर साल 10-10, 12-12 हजार लोगों को रिक्रूट किया जाता, हम वहां भाग नहीं रहे। समझ में आ रही मेरी बात? तो पहला आपके पास जो यहाँ पर करियर अपॉर्चुनिटी आपको मिलता है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में मिलेगा। सेकंड, ऐसा और देखो बैंकों में रिक्रूटमेंट बनता है, उसका नाम है वो IBPS रिक्रूटमेंट। सुनिएगा, पहले मैं पूरे रिक्रूटमेंट बता दूं, फिर पूरी प्रोसेस भी बताऊंगा, देखिएगा। अब आप बोलोगे सर ये IBPS क्या है, तो IBPS सुन लेना कोई बैंक नहीं है, IBPS है वो क्या है, एक थर्ड पार्टी है, एक ऑटोनोमस बॉडी है जो क्या करती है, वो गवर्नमेंट बैंकों के बिहाफ में रिक्रूटमेंट करती है। इससे फायदा, तो इससे फायदा ये होता है कि देखो स्टेट बैंक ऑफ SBI के अलावा बहुत सारी गवर्नमेंट बैंक है, आप जानते होंगे बैंक ऑफ बड़ौदा, पंजाब नेशनल बैंक, कैनरा बैंक, सिंडिकेट बैंक, समझ में आ रहा, ऐसी और 12 जितनी गवर्नमेंट नेशनलाइज बैंक है, तो उनका रिक्रूटमेंट कौन करता है, तो उनका रिक्रूटमेंट IBPS करता है, इसीलिए रिक्रूटमेंट को नाम दिया है IBPS रिक्रूटमेंट। और हर साल IBPS के अंदर भी करीबन करीबन 18,000-20,000 लोगों को IBPS के थ्रू गवर्नमेंट बैंकों में रिक्रूट किया जाता है, सुन लेना। ये आपका दूसरा रिक्रूटमेंट हो गया। और तीसरा, एक और गवर्नमेंट बैंकों में जो रिक्रूटमेंट बनता है उसका नाम है IBPS RRB। अब आप बोलोगे सर ये RRB क्या होता है, तो RRB का फुल फॉर्म होता है रीजनल रूरल बैंक्स, रूरल बैंक्स, ग्रामीण बैंक। अब आप बोलोगे सर ये कैसी होती है, तो देखो मैं आपको 2-3 नाम बताता हूं। आपने नाम सुना होगा बड़ौदा गुजरात ग्रामीण बैंक, कभी सुना होगा आपने नाम सुना होगा सौराष्ट्र ग्रामीण बैंक। ये जो ग्रामीण बैंक है ना, वो सारी RRB। अब हो सकता है कि वो बैंक आपको देखो भाई सिटी में कम दिखाई दे, उसके पीछे का रीजन क्या है पता है, कि ये बैंकों को है ना वो स्पेशली रूरल एरिया को टारगेट करने के लिए बनाया है, तो इनका जो फिजिकली एग्जिस्टेंस है ना वो रूरल एरिया में ज्यादा होता है, इसलिए हो सकता है कि हमें सिटी में कम दिखाई दे, लेकिन ये प्योर गवर्नमेंट बैंक है, सुन लेना। तो इसके अंदर भी एवरी ईयर रिक्रूटमेंट होता है, सुन लेना, करीबन करीबन 10-12 हजार लोग यहां पर भी हर साल रिक्रूट किए जाते हैं। आपको बात समझ में आ रही? तो ऐसे 3 बड़े रिक्रूटमेंट देख लेना, एवरी ईयर क्या होता है गवर्नमेंट बैंकों में आता है, एक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का, एक IBPS का और एक RRB का रिक्रूटमेंट। और ये तीनों 3 रिक्रूटमेंट में करीबन करीबन हर साल 40,000-50,000 लोगों को एटलीस्ट रिक्रूट किया जाता है। अब बारी आती है कि सर क्वालिफिकेशन, तो मैंने आपको बता दिया क्वालिफिकेशन में खाली आपका ग्रेजुएशन होना जरूरी है। अब आप बोलोगे सर हमारे ग्रेजुएशन के परसेंटेज कोई मैटर करेंगे, ग्रेजुएशन के परसेंटेज का यहाँ कोई लेना देना नहीं है। आप चाहे ग्रेजुएशन में 35% लाए हो तो भी टेंशन नहीं हो, और आप मान लो आपकी SN पटेल जो भी कॉलेज है उनके गोल्ड मेडलिस्ट हो तो भी यहाँ कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ तो इतना चेक किया जाता है कि यहाँ आने वाला बंदा है वो ग्रेजुएट होना चाहिए, दैट्स इट, डन। इसका मतलब हम सारे बच्चे यहाँ जितने भी बच्चे जुड़े वो हर बच्चा इसको टारगेट कर सकता है, सुन लेना, डन। अब बारी आती है कि सर अब ये रिक्रूटमेंट में क्या होता है, क्या प्रोसेस रहता है। अब देखो मैं 2-3 मिनट आपको ब्रीफली प्रोसेस के बारे में बता दूं। तो देखो अगर मैं जनरली प्रोसेस की बात करूं तो सबसे पहले जब भी रिक्रूटमेंट आएगा ना तब सबसे पहले एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकलता है। अब नोटिफिकेशन में क्या होता है, तो वहां पर लिखा जाता है कि भाई ये तारीख से इसके फॉर्म भरने शुरू हो रहे। सबसे पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए अप्लाई करना पड़ेगा। जैसे हम लोग यूनिवर्सिटी में कॉलेज में फाइनल ईयर का एग्जाम देने जाते हैं, समझ में आया, तो हम क्या करते एग्जाम का फॉर्म भर के अप्लाई करते ना, तो उसके जैसा यहाँ सेम प्रोसेस है, पहले आपको अप्लाई करना है। पर अप्लाई करने में कोई बड़ी फीस भी यहाँ नहीं भरनी होती है, उसका फॉर्म का एक नॉमिनल कॉस्ट होता है ₹100 से लेके ₹500-600 का फॉर्म का फीस होता है, वो आपको खाली भर के अप्लाई करना होता है। अब होगा क्या,
आफ्टर अप्लाई कर लेते हैं उसके लगभग 1.5 से 2 महीने के बाद ये सारे रिक्रूटमेंट के अंदर एक कॉमन एग्जाम कंडक्ट किया जाता है, उसी को बोला जाता है CWE, कॉमन रिटन एग्जामिनेशन, ये कंडक्ट किया जाता है। अब आप बोलोगे सर इसमें क्या आता है, तो देखो इसके अंदर है ना हर एक रिक्रूटमेंट में, बैंक के रिक्रूटमेंट की बात कर रहा हूँ, तीन रिक्रूटमेंट, उसमें क्या होगा एक एग्जाम लिया जाएगा जिसके अंदर टोटल 5 सब्जेक्ट होते हैं। कितने होते हैं? 5। अब बारी आती है कि सर ऐसे कौन कौन से सब्जेक्ट होते हैं, मैं सब्जेक्ट के बारे में भी ब्रीफली बता देता हूं, देख लेना। तो सबसे पहला यहां पर जो सब्जेक्ट बनता है उसका नाम है मैथ्स। अब आप बोलोगे सर कैसा मैथ्स आएगा, तो सुन लेना यहां पर आपको कोई एडवांस मैथ्स नहीं आएगा, कोई इंजीनियरिंग के अंदर जो मैथ्स पढ़ के आया वैसा मैथ्स नहीं आएगा यहां पर। कोई आपकी कहां आप अपने स्कूल में डिफरेंशिएशन पढ़े हो, इंटीग्रेशन पढ़े हो, ऐसी कोई बड़ी हाई लेवल की मैथ्स नहीं आएगी यहां। मैथ्स का मतलब आप अपनी स्कूल के अंदर अप टू स्टैंडर्ड 10th 10वीं तक का जो मैथ्स पढ़ के आए हो ना, ये इसका पूरा सिलेबस होता है, खाली 10वीं तक का मैथ्स। मैं आपको याद दिलवाता हूं, देखो स्कूल में हम परसेंटेज पढ़े, स्कूल में हमें एवरेज पढ़ाया, स्कूल में हम सिंपल इंटरेस्ट पढ़े, स्कूल में हम कंपाउंड इंटरेस्ट पढ़े, याद आ रहा, हम स्कूल में बोर्ड मास पढ़े, बस ये आपके पूरे मैथ्स का सिलेबस है, 10वीं तक का मैथ्स। देखो हम क्यों इसको टारगेट कर सकते हैं, उसके पीछे का स्ट्रॉन्ग रीजन है कि कुछ नया नहीं करना है, बस चीजों को अच्छे लेवल पे अप्लाई करना। उसके बाद दूसरा जो सब्जेक्ट बनता है उसका नाम है वो रीजनिंग एबिलिटी। अब आप बोलोगे सर रीजनिंग एबिलिटी में क्या होता है, तो देखो ना कभी कभी हम लोग न्यूज़पेपर के अंदर कभी कभी छोटी मोटी पजल बिठाते हैं, या तो कभी कभी हमने न्यूज़पेपर में ऐसे क्वेश्चन पढ़े कि मेरे मामा का चाचा का लड़का मेरे को क्या लगेगा, ब्लड रिलेशन वाले क्वेश्चन, समझ में आया। तो ये सब चीजें है ना वो आपकी रीजनिंग के अंदर कवर की जाती है, यानी ये प्योर लॉजिकल सब्जेक्ट है। खाली एक बार आप चीजों को पढ़ लेते हो, कंसेप्ट को समझ लेते हो, तो बहुत आसान सा सब्जेक्ट है, वो आपका बनता है रीजनिंग एबिलिटी। उसके बाद एक तीसरा सब्जेक्ट बनेगा, उसका नाम है वो कंप्यूटर, सुन लेना बराबर। हाँ कंप्यूटर यहाँ पर पूरा एक सब्जेक्ट है, लेकिन कंप्यूटर के अंदर खास सुन लेना, यहाँ पर कोई हाई लेवल के कंप्यूटर की जरूरत नहीं है, यहाँ कोई प्रोग्रामिंग नहीं करना है आपको, कोई सॉफ्टवेयर नहीं बनाना है आपको, कोई हार्डवेयर के साथ डील नहीं करनी है, ऐसा नहीं बोलेंगे कि बेटा सीपीयू को खोल के हार्ड डिस्क बाहर निकाल, इस लेवल की कोई कंप्यूटर नहीं है यहाँ। कंप्यूटर का मतलब यू शुड हैव अ फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर्स, और आई होप उसमें तो आप सारे बच्चे एक्सपर्ट हो, तो ये तो आपको करने की जरूरत ही नहीं है, ये तो आपको आ ही रहा है बाय डिफॉल्ट, ऐसे ही समझो। उसके बाद जो चौथा सब्जेक्ट आपका बनता है उसका नाम है क्या, वो है आपका जनरल अवेयरनेस। अब आप बोलोगे सर जनरल अवेयरनेस में क्या आता है, तो देखो जनरल अवेयरनेस यानी हम अपने आप को आसपास की दुनिया से जनरली कितने अवेयर रखते हैं उसके ऊपर क्वेश्चन बनते हैं। जैसे हम लोग न्यूज़पेपर में जो डेली न्यूज वगैरह पढ़ते हैं ना, बस उस पे क्वेश्चन किए जाते हैं ताकि चेक किया जाता है कि यहाँ आने वाला बंदा है वो अपने आप को कैसे अपडेट रखता है, उसी को देखो हम कभी कभी करंट अफेयर्स भी बोलते हैं। बस ये कहाँ पूछा जाएगा, जनरल अवेयरनेस में पूछा जाता है। और पांचवा जो सब्जेक्ट बनता है उसका नाम है इंग्लिश, बस ये 5 सब्जेक्ट। अब आप बोलोगे सर यहाँ इंग्लिश का मतलब, तो सुन लेना इंग्लिश का मतलब बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि आपको बैंकों में जाके इंग्लिश के अंदर बातें करनी है, यहाँ इंग्लिश का मतलब होता है यू शुड हैव अ बेसिक नॉलेज ऑफ इंग्लिश, आप एटलीस्ट इंग्लिश समझ सकते होने चाहिए, बोलना यहाँ कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। ऐसे 5 सब्जेक्ट। और ऊपर से सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है पता है, ये जो भी CWE ली जाती है, कॉमन रिटन एग्जामिनेशन ली जाती है ना, ये कैसी आती है पता, ये प्योर ऑब्जेक्टिव टाइप होती है, यानी हर एक सेक्शन के अंदर हर एक सब्जेक्ट में क्वेश्चन दिया जाएगा, उसके नीचे 5 ऑप्शंस दिया जाएगा, एंड देन यू हैव टू चूज द राइट ऑप्शंस, खत्म। यहां कोई सप्लीमेंट्री बप्लीमेंट्री कुछ भी बनना नहीं है, पूरा एग्जाम आपका ऑनलाइन होता है, कंप्यूटर पर बैठना है, क्वेश्चन आता जाएगा, नीचे 5 ऑप्शन दिए जाएंगे, आपको क्वेश्चन को सॉल्व करके राइट आंसर टिक करके आगे बढ़ते जाना है, ये पूरा रिक्रूटमेंट ऐसे होता है। चलो तो आई थिंक एग्जाम पैटर्न क्या सब्जेक्ट है वो चीज भी आपको मैंने क्लियर करवा दी। अब चलते हैं नेक्स्ट के अंदर। चलो सर बातें तो बहुत अच्छी चल रही, अब पैसा कितना मिलता है, सीधा हिसाब है भैया, कुछ भी करो कुछ भी करवा लो, बस हमारे लिए तो मैटर करता है सर पैसा।
बराबर, तो पैसा तो है ही है लेकिन फ्यूचर भी है ही है। लेकिन अब देखो बात करेंगे सर पैसों के ऊपर क्या है। तो अगर मानो आप लोग क्लेरिकल लेवल से अपने करियर की शुरुआत करते हो, असिस्टेंट लेवल से अगर बैंकों के अंदर अपना करियर बनाते हो, सुन लेना, तो सबसे पहले यहाँ पर आपका जो इनिशियल सैलरी है ना वो यहाँ पर लिखा है 26,000 लिखा है, सुन लेना मिनिमम। लेकिन ये सैलरी के ऊपर लगभग 1.5 महीने पहले रिविजन हुआ है और अभी ये सैलरी को बढ़ा के किया गया है 31,000 रुपीज पर मंथ। बराबर, इसमें रिवीजन होता है, वहां अलवेज इंक्रीमेंट आता है, सुन लेना। गवर्नमेंट है, कोई प्राइवेट सेक्टर नहीं है, यहाँ कोई कोरोना वोरोना कुछ काम नहीं करेगा। कोरोना चले कुछ भी चले, सैलरी बढ़ाना यानी बढ़ेगी बढ़ेगी, कंफर्म है। डन है, यानी आने वाले देखो 5-15 सालों के अंदर आप अपनी सैलरी को 2-fold 3-fold में देख सकते हो। ये गवर्नमेंट सेक्टर की औकात है, 31,000 रुपया मिनिमम स्टार्टिंग सैलरी। और अगर मानो कोई बच्चा चाहता है कि सर मैं डायरेक्टली ऑफिसर लेवल पे मेरे करियर को स्टार्ट करूं, तो पहले इनिशियल इनका देखो बेसिक पे था मिनिमम 45,000 रुपया पर मंथ, मिनिमम पहले था। लेकिन रिवीजन होने के बाद इसमें 12-15% का हाइक हुआ है और अभी ये सैलरी ऑफिशियली हो चुका है मिनिमम 51,000 रुपीज पर मंथ। अब आप सोचिए कि हम जैसे कोई फ्रेशर्स लोगों को जिनके पास आज कोई एक्सपीरियंस नहीं है, उनको मार्केट के अंदर सीधा पहले महीने 31,000 सैलरी देने वाला कौन मिलेगा? और ऊपर से चलो सैलरी भी बाढ़ में जाए, ऊपर से श्योरिटी पीछे वाला अंटिल एंड अनलेस रिटायर, इतनी श्योरिटी आपको कौन देगा? ये कोई नहीं दे सकता, ये गवर्नमेंट सेक्टर की औकात है। समझ में आ रही मेरी बात? तो ये आपका हो गया देखना पूरा बैंकों के रिक्रूटमेंट का प्रोसेस ऐसा होता है। हर साल 40-50 हजार लोगों को एटलीस्ट रिक्रूट करते हैं। अब बारी आती है कि सर इसमें तो अब देखो आपके लिए बहुत मैं इंटरेस्टिंग न्यूज सुनाने जा रहा हूं, सब लोग सुनिएगा। हम इसको चाहते हैं तो टारगेट क्यों कर सकते, उसका रीजन बताता हूं, देखिएगा। आप एक काम करना, गूगल का जमाना है, गूगल पे जाके इतना लिखना, ये IBPS आपको दिख रहा है स्क्रीन पे, आप लिखना IBPS, उसके बाद स्पेस रख के लिखना कैलेंडर 2021, IBPS कैलेंडर 2021 सर्च करके। जैसे आप लोग सर्च करोगे ना तो सबसे पहले आपको एक सिंगल पेज का PDF फाइल मिलेगा। अब ये PDF फाइल को आप ओपन करके देखोगे ना तो उसमें क्या मिलेगा पता है? साल 2021 का गवर्नमेंट बैंकों का जो रिक्रूटमेंट करने का जो प्रोसेस है ना उसका पूरा कैलेंडर दिया है। अब ये कैलेंडर में आप बिलीव नहीं करोगे, सिस्टम इतना ट्रांसपेरेंट है, क्या पता है कि एग्जाम कब लेने वाले हैं ना इसके लिए, मैंने बोला एग्जाम ली जाएगी, उसकी डेट भी अभी से आ गई। हाँ अभी से डेट आ चुका है और उसमें आप देखोगे तो आपका पहला एग्जाम है वो 8वें महीने की 1 तारीख को है। तो आप सोचो कि अगर आप फोर्थ ईयर के बच्चे हो तो आने वाले 3-4 महीने में तो आप ग्रेजुएट हो जाने वाले हो, तो हो सकता है ये आपके पास करियर की सबसे पहली बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी पड़ी है। हमें इसको ग्रैब करना है, हमें इसको टारगेट करना है। मेरी बात आपको समझ में आ रही? तो इतना सिस्टम ट्रांसपेरेंट है। और ऐसा नहीं है ये कैलेंडर 2021 का, आप चाहो ना 2020 का कैलेंडर सर्च करना, 19 का करना, 18 का करना, 17 का करना, हर साल ऐसे कैलेंडर पहले से आ जाता है, एडवांस में कैलेंडर आ जाता है और उसके अंदर जो डेट लिखा है ना एग्जाम का उसमें आज तक का रिकॉर्ड है, कभी भी 1% भी चेंज नहीं हुआ है। आप मानोगे नहीं, कोरोना जितने कोरोना बड़े पैंडेमिक के अंदर भी जब पूरी स्कूलें बंद थी, सारी कॉलेजेस बंद थी, कोई एग्जाम नहीं कंडक्ट हो रहा था, वैसी सिचुएशन के अंदर भी IBPS ने 2020 यानी कि लास्ट ईयर में बोला था कि 8वें महीने की 12 तारीख को एग्जाम है, तो उन्होंने पूरी कोविड की गाइडलाइंस को मेंटेन करके एग्जाम भी ले लिया, बच्चों का रिजल्ट भी आ गया, फाइनल सिलेक्शन लेटर भी आ गए और बच्चों का पोस्टिंग भी आ गया और काफी बच्चों के 3 महीने की सैलरी भी आ गई। आप सोचो सिस्टम की ट्रांसपेरेंसी, तभी तो बच्चे को भरोसा बैठेगा ना कि अगर मैं चाहता हूं कि मुझे 8 महीने में 10 महीने में कुछ करना है तो आपके पास ये बेस्ट मौका है। जैसे मानो मैंने बोला कि 8वें महीने की 1 तारीख को आपका एग्जाम है,
तो उसका पोस्टिंग कब आएगा पता है? तो उन्होंने नोटिफिकेशन में क्लियर लिखा होगा कि फरवरी या तो मार्च के अंदर आपका पोस्टिंग आ जाएगा, तो आने वाले 4 से 5 महीने के अंदर पूरा प्रोसेस खत्म होकर आपके हाथ में सीधा ऑफर लेटर होगा और बैंक में आपका पोस्टिंग आ जाएगा। इतना ट्रांसपेरेंट सिस्टम है वो पूरे इंडिया में बैंकिंग सेक्टर के अलावा किसी का नहीं है। इसलिए देखो मैं सबसे पहले टारगेट कर रहा हूं, यानी कोई बच्चा चाहता है कि सर शॉर्ट टाइम के अंदर मुझे मेरे करियर को उस लेवल पे लेके जाना है तो दिस इज द राइट टाइम टू थिंक अपॉन दैट। अभी 3rd महीना चल रहा है, अगर आप चाहो शिद्दत से यहां से थोड़ा सा भी प्लान करो ना तो वो 8वें महीने वाले टारगेट को बहुत आराम से अचीव कर सकते। समझ में आ रही मेरी बात? तो ये पहला आपका मैंने पूरा बता दिया बैंकिंग के अंदर, गवर्नमेंट बैंकों के अंदर ऐसे ऐसे रिक्रूटमेंट होता है, हमारे पास ये अपॉर्चुनिटी है और इतना इतना पैसा आपको मिलता है। अब चलते हैं नेक्स्ट में, एक आध दो सेक्टर और बात कर लूंगा, बाकी ज्यादा बातें नहीं करेंगे क्योंकि उतना टाइम नहीं अपने पास। अब दूसरा आता है वो इंश्योरेंस सेक्टर। जैसे गवर्नमेंट बैंक होती है वैसे गवर्नमेंट इंश्योरेंस कंपनी है, आपने नाम सुना होगा LIC, सब जानते हो लाइफ इंडिया कॉर्पोरेशन। गूगल पे जाके आप सर्च करना LIC रिक्रूटमेंट 2019, अकेले LIC ने कितने लोगों को रिक्रूट किया होगा पता है आपको? आप बिलीव नहीं करोगे, अकेले LIC ने 2019 के अंदर 16,500 लोगों को रिक्रूट किया, 16,500 पीपल दे हैव रिक्रूटेड विद अ स्टार्टिंग सैलरी ऑफ 37,000 रुपीस पर मंथ। सोचिए इतनी ज्यादा वैकेंसी इंडिया में आके चली जाती है और हम लोगों को पता ही नहीं। पहले तो पता चलेगा तो टारगेट करेंगे ना। देखो आज हम लोग बोलते हैं ना कि भाई गुजरात के बच्चे पीछे हैं ना, आप देखो कोई भी गवर्नमेंट सेक्टर में कोई भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में जाना, यू विल फाइंड अ वेरी लेस गुजराती पीपल। तो उसके पीछे का सबसे बड़ा रीजन ही यह है कि आज पहली तो चीज हम अवेयर नहीं है, और अगर मानो आपको अवेयरनेस आ भी जाती है, जैसे मानो आज आप हेमंत साहब आज आपको गाइड कर रहा है, आपको अवेयर कर रहा है, लेकिन क्या होगा अवेयरनेस आने के बाद भी जब तक एक अंदर से जुनून एक बार डेस्परेशन नहीं निकलेगा ना तब तक ये चीजें दिमाग में नहीं बैठेगी, और उसके लिए उस लेवल के आदमी को पहले मिलना पड़ेगा। खाली बातें करने से नहीं होगा है, वो करियर का क्या इंपोर्टेंस है वो तो आपको वही बता सकता है जब आप उस लेवल के आदमी को मिलो। लेकिन हम तो कहां एडवाइस लेने जाते पता है? हम कहां एडवाइस लेने जाते? जो बेचारा इंसान सुबह में अपने घर से 8 बजे टिफिन का डिब्बा लेके निकलता है और रात को 10 बजे वही टिफिन लेके आता है, हम उनसे एडवाइस लेने जा रहे हैं। अब आप सोचो क्या ये जस्टिफाई है कंप्यूटर इंजीनियरिंग के बच्चों के लिए कि आप उनसे एडवाइस लेने जा रहे हो? एक अच्छे लोग, एक प्रॉपर आदमी को आप चूज करिएगा जो आपको अच्छे लेवल पे पहले तो गाइड करे, उसका इंपोर्टेंस बताए। अदरवाइज वही हालत होगी कि हम गुजराती पीपल वहीं पर रहेंगे, और आज हम जाते हैं ना तो हर एक डिपार्टमेंट में आपको देखो हिंदी, बाहर के स्टेट वाले लोग ज्यादा मिलते, तो उसके पीछे का रीजन क्या है? वहां कुछ अलग है। वहां जब बच्चा 12वीं में आता है ना, जब बच्चा कॉलेज के फर्स्ट ईयर में आता है ना, तब से वो प्री डिटरमाइंड है कि मुझे यही करना है, मुझे इनकम टैक्स ऑफिसर ही बनना है, मुझे बैंक ऑफिसर बनना है, मुझे पुलिस इंस्पेक्टर बनना है, पहले से प्लान है। जबकि यहाँ गुजरात के अंदर क्या है पता है? हम ये गवर्नमेंट सेक्टर को क्या करते पता है? हमारे करियर का लास्ट ऑप्शन बनाते हैं। लास्ट ऑप्शन कैसे बनाते पता है? जैसे मानो अभी तो हम इसके बारे में कभी सोचेंगे ही नहीं, ग्रेजुएशन होने के बाद मार्केट में घूमेंगे 2-5-7 महीना, या तो मानो 1-2 साल घूमने के बाद कहीं फिर रियलाइज होता है कि भाई अब तो इसमें मजा नहीं आ रहा, कुछ मुझे अच्छी जॉब चाहिए जहां मुझे सिक्योरिटी मिले और 2 पैसा मिले। फिर हम क्या करते हैं पता है? फिर हमारे दिमाग में विचार आता है और हम घूम घूम के आते हैं कि चलो अब एक काम करूं, गवर्नमेंट जॉब को टारगेट करूं। ये हमारी गुजरात के लोगों की मेंटालिटी। क्या किया? जब हमें पता चला कि हमसे लाइफ में कुछ नहीं हो रहा है तब हम क्या कर रहे हैं? इसको टारगेट कर रहे, यानी हमने तो हमारे करियर का उसको लास्ट ऑप्शन ही तो बनाया। अगर आपको यही करना था तो आप कॉलेज के 3rd ईयर में हो 4th ईयर में, तो अभी से प्लान करके उसके पीछे एफर्ट लगाना स्टार्ट कर देते, पर ऐसा तो हम कर नहीं रहे। तो देखो ये रियलिटी है, आप अपने आप को सोचना और आप ये चीजें प्रैक्टिकली भी फेस कर रहे हो, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। डन, चलो। तो अब देखो मैं बात कर रहा था कि इंश्योरेंस के अंदर भी तो हर साल रिक्रूटमेंट होता है, लेकिन इनका काम कैसा है पता है? जैसे गवर्नमेंट बैंकों में क्या होता है पूरे साल का कैलेंडर होता है, वैसे यहाँ पर इंश्योरेंस के रिक्रूटमेंट में ऐसा कैलेंडर नहीं आता है।
उनकी जब भी रिक्वायरमेंट होगी तब वैकेंसी आएगी, बराबर। और इसके अंदर भी देखो जनरली दो पोस्ट मिलती है, एक पोस्ट है वो आपका क्या है असिस्टेंट यानी कि क्लेरिकल पोस्ट है, और जैसे बैंक में पीओ आता है ना वैसे यहाँ पर आता है एओ, एओ का फुल फॉर्म होता है एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर। बैंक में पीओ आएगा, यहाँ एओ आएगा। सैलरी वैलरी लगभग दोनों की इक्वल इक्वल चलती है, 1000-2000 रुपए का फर्क होता है, बाकी सेम गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर इनिशियल स्टार्टिंग क्लेरिकल पोजिशन का स्टार्टिंग सैलरी सब लोगों का 30-31 हजार के ऑन एन एवरेज ही होता है। समझ में आ गई मेरी बात, डन। और सेकंड चीज और मैं क्लेरिफाई कर दूं भाई, यहाँ पर इंश्योरेंस कंपनी में जाने का मतलब बिल्कुल ऐसा नहीं है, सुन लेना, कि वहां जाके आपको पॉलिसी बेचनी है या तो मार्केटिंग करना है। मेरी बात आपको समझ में आ रही? नहीं नहीं नहीं, पॉलिसी कौन बेचेगा, पॉलिसी तो एजेंट बेचेगा। यहाँ देखो हमारी प्रोफाइल कोई एजेंट की थोड़ी है, यहाँ तो बैंकों की तरह बस आपको एक अच्छा सा ऑफिस मिलेगा और ऑफिस के अंदर ही आपको आपका जो भी काम होगा उसको आगे बढ़ाना है, कोई मार्केटिंग मार्केटिंग कुछ भी करना नहीं। समझ में आ गई मेरी बात, डन है। तो ये आपके पास दूसरा सेक्टर है इंश्योरेंस। अब इसमें रिक्रूटमेंट करने के लिए जो बैंक प्रोसीजर फॉलो करती है सेम प्रोसीजर ये लोग फॉलो करते, एग्जाम ली जाएगी, वही 5 सब्जेक्ट आएंगे जो मैंने आपको बैंक एग्जाम्स में बताया। ओके, चलो ये आपका हो गया दूसरा सेक्टर है वो इंश्योरेंस सेक्टर, इसके अंदर भी आप अपने करियर को देख सकते हो। अब बारी आती है एक लास्ट सेक्टर के बारे में, और 5-7 मिनट में बात कर देता हूं, देखिएगा। अब कोई बच्चा चाहता है कि सर मुझे स्टेट गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट के अंदर मैं मेरे करियर को देखना चाहता हूं, तो इसके अंदर देखो बहुत सारी ऐसी वैकेंसी है, बहुत बड़ी हाई प्रोफाइल जिसको बोलते हैं ना, हाँ बहुत बड़ी हाई प्रोफाइल पोस्ट जिसको बोलते हैं, वो आपको यहाँ पर मिलती है, वो गुजरात स्टेट के अंदर बहुत सारी ऐसी अलग अलग डिपार्टमेंट है। अब उसमें देखो दो टाइप की वैकेंसी निकलती है, एक पहली वैकेंसी जो निकलती है वो ऐसे बच्चों के लिए जो 12th पास है। तो यहाँ पर अभी आपको ये जितनी भी वैकेंसी दिख रही है वो सारी किसके लिए, ऐसा बच्चा जो 12th पास किया है वो ये सारी वैकेंसी को टारगेट कर सकता है। समझ में आ रही मेरी बात? जैसे आप लोग बात करते हैं पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर कांस्टेबल हो गया, रेवेन्यू तलाटी हो गया, तलाटी कम मंत्री हो गया, बिन सचिव वाले, यानी सारी क्लेरिकल पोजीशन ऑलमोस्ट, बराबर। तो ये सारी वैकेंसी है उसको आप टारगेट कर सकते हो आफ्टर कंप्लीटिंग 12th के बाद। लेकिन अगर कोई बच्चा चाहता है कि सर मुझे तो इनसे भी कोई एक अच्छी हाई प्रोफाइल पोस्ट चाहिए, जैसे आपका हो गया डेप्यूटी कलेक्टर, जैसे आपका हो गया मामलतदार, जैसे हो गया सेक्शन ऑफिसर, मेरी बात समझ में आ रही है, जैसे हो गया TDO तालुका डेवलपमेंट ऑफिसर, आपका हो गया PI है ना, PI यानी कि पुलिस इंस्पेक्टर हो गया। तो ये जो बड़े बड़े ऑफिसर लेवल की पोस्ट है ना, तो यहाँ पर भी देखो हर साल गुजरात गवर्नमेंट के अंदर इतने बड़े बड़े इतनी बड़ी बड़ी पोस्टों के ऊपर एवरी ईयर रिक्रूटमेंट होता है। जैसे अभी आपको पता होगा रिसेंटली ये संडे के दिन Class 1-2 ऑफिसर की वैकेंसी के लिए एग्जाम अभी कंडक्ट हुई थी, ये संडे के दिन, आपको पता होगा अगर न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो। और Class 1-2 के अंदर क्या आता है, यही जो मैंने बोला ना, डेप्यूटी कलेक्टर है, मामलतदार है, ऐसी बड़ी बड़ी पोस्ट। यानी मैं इतना बोलूंगा कि अगर कोई बच्चे को रियली एक अच्छा पावर, जिसको बोलते ना पावर वाली जॉब, पावर मान सम्मान प्रतिष्ठा, अब एक मामलतदार की क्या वैल्यू है, तो हम खाली बात करेंगे उससे कोई पता आपको नहीं चलेगा, उससे अंदाजा नहीं आएगा। एक PI क्या कर सकता है, हम बात करेंगे उससे कोई मतलब नहीं, उससे पता ही नहीं चलेगा। एक बार आप पुलिस स्टेशन पे जाके PI को मिल के आओ तो पता चले एक PI क्या करेगा और उसकी मार्केट में क्या वैल्यू। हम TDO सुनते, तालुका डेवलपमेंट ऑफिसर सुनते, हम उसको नॉर्मल मानते भी होगा TDO वीडियो अपने को क्या है, पर एक तालुका डेवलपमेंट ऑफिसर क्या कर सकता है, आप उस लेवल के आदमी को जाके पहले एक बार मिलो तो सही। पूरा पूरा तालुका होता है ना, उसका पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव पावर उसके हाथ में होता है, आप क्या समझते हो। आप इतनी हाई प्रोफाइल पोस्ट यहाँ पर मिलती है, अगर आप चाहते हो तो इसको भी डेफिनेटली टारगेट कर सकते हो। और अभी देखो एक रिसेंट रिक्रूटमेंट आया है, आपको पता होगा पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर, न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो, क्या 1400 लगभग 1382 जितनी PSI ASI की वैकेंसी निकली है, पुलिस सब इंस्पेक्टर गुजरात पुलिस डिपार्टमेंट लगभग 1350 से 1400 लोगों को रिक्रूट करने जा रहा एज PSI ASI। समझ में आ रहा? पर अब देखो ये, अब आपको एक चीज तो बहुत क्लियर पता चल रही है कि भाई गवर्नमेंट सेक्टर में जो रिक्रूटमेंट होता है ना वो ओपन रिक्रूटमेंट होता है,
ये लोग कभी आपकी कॉलेज में यूनिवर्सिटी में रिक्रूटमेंट करने के लिए नहीं जाते। हमने कभी सुना है कि हमारी कॉलेज में कभी कोई पुलिस डिपार्टमेंट आता है और जितने भी बच्चे पढ़ रहे उसमें से 10 बच्चे को एज अ पीएसआई ले जा रहा है? कभी सुना है? कभी नहीं सुना है। आपकी कॉलेज क्या, पूरे इंडिया की XYZ कोई भी कॉलेज उठा लेना, ऐसा कहीं पर भी नहीं मिलेगा। इनका तो ओपन रिक्रूटमेंट होता है, वो तो बोलेंगे ये सबके लिए ओपन है, आपने ताकत है तो आप आइएगा, हमें तो आप जैसे ग्रेजुएट लोगों की जरूरत है। जबकि देखो भाई प्राइवेट सेक्टर का थोड़ा अलग काम है, अगर उनको जरूरत होगी तो कभी कभी क्या होगा, वो न्यूज़पेपर में एडवर्टाइज करेंगे, डेली आपको बुलाएंगे, आपके ऊपर फोन आएगा, ये सब प्राइवेट सेक्टर में होता है। गवर्नमेंट सेक्टर से कभी आपको कॉल नहीं आएगा कि ले बेटा कल आ जाना, कल एक इंटरव्यू रखा है, अगर सिलेक्शन होगा तो आपको पीएसआई बना देंगे, ऐसा गवर्नमेंट सेक्टर में नहीं होता है। यहाँ ओपन रिक्रूटमेंट होता है और हमें अपनी कैपेबिलिटी बतानी है, बाकी ये आप लोगों के लिए ही है, हम जैसे पढ़े लिखे लोगों के लिए तो रिक्रूटमेंट है डन। लेकिन हाँ यहाँ पर देखो भाई डिमांड है ना वो बहुत ज्यादा होती है, सीधा है भाई कंपटीशन तो होगा ना, बराबर है कंपटीशन। देखो डिमांड कब बनी रहेगी चीजों की, तो डिमांड बढ़ने के पीछे का दो रीजन है, एक तो क्या उनकी पॉपुलैरिटी इतनी ज्यादा होगी उसके सामने वैकेंसी बहुत कम आएगी तब डिमांड बढ़ेगी, और दूसरा उसमें कुछ तो ऐसा होगा जो बाकी जगह नहीं होगा तभी उसकी डिमांड बढ़ेगी। जैसे हम लोग देखो इंजीनियर्स लोगों की बात करते, एक छोटा एग्जांपल देता हूं, आज से 12 साल 15 साल 17 साल पहले की कहानी याद करो, इंजीनियर्स लोगों की मार्केट में क्या वैल्यू थी, क्या वैल्यू थी पता है ना, पर आज हालत क्या हो गई, हर घर इंजीनियर बैठा है बेचारा, डिमांड के सामने बाहर फ्लो ही इतना निकल रहा है कि 100 में से आज क्या होता है 3 बच्चे 4 बच्चे ऐसे जो अपने आप को टेक्निकल फील्ड में आगे बढ़ा जा सकते, और बाकी के 95-96 को तो जो बचा है उसी में कहीं काम करना रहता है, ये ऐसा होता है। सो डिमांड तो डेफिनेटली वैल्यू तभी बनेगी जब उसकी डिमांड होगी, समझ में आ रही मेरी बात? तो ऐसी देखो आप चाहते हो तो इतनी बड़ी बड़ी पोस्टों को भी टारगेट कर सकते हो, हर साल इसमें रिक्रूटमेंट आता है। अब बारी आती है कि सर इसमें तो इसके अंदर भी देखो जनरली क्या होता है, एग्जाम वगैरह कंडक्ट किया जाता है, लेकिन इसका जो सिलेबस है ना वो थोड़ा अलग है, इसमें क्या पूछा जाएगा पता है? तो इसके अंदर आप अपने स्कूल के अंदर स्टैंडर्ड 6 से लेके स्टैंडर्ड 10th तक, 6 से लेके 10वीं तक की जो टेक्स्ट बुक पढ़ते आए हो ना वो पूरा इसका सिलेबस है। आप मानोगे या नहीं मानोगे, यकीन करो या नहीं करो, बट ये रियलिटी है। जैसे आप देखो स्कूल में पढ़े होंगे, आपको जियोग्राफी पढ़ाया होगा, भूगोल स्कूल में, हम हिस्ट्री पढ़े होंगे, इतिहास गुजरात में हमें, सॉरी स्कूल में हमें गुजराती ग्रामर पढ़ाया होगा, स्कूल में हमें इंग्लिश का ग्रामर पढ़ाया होगा, समझ में आ रहा? ये है ना, ये सारे सब्जेक्ट जो हम स्कूल में पढ़ के आए ना, स्कूल में हम साइंस पढ़े होंगे, ये पूरा इसका सिलेबस है। अब देखो जब ये हाँ ये रियलिटी है, और जब हम लोग देखो ऐसी चीजों को टारगेट करते, जब थोड़ी तैयारी करते ना, तब अपने को रियलाइज होता है यार स्कूल का क्या वैल्यू था। बाकी आज तक देखो लाइफ में एक ही क्वेश्चन मेरे दिमाग में भी चल रहा है और आपके दिमाग में भी चलता होगा, यार स्कूल में हम 12 साल पढ़ते कि लाइफ में कहां काम लगेगा, उसकी वैल्यू क्या है? उसकी बहुत वैल्यू है। जब आप ये चीजों के पीछे भागोगे ना तब आपको पता चलेगा स्कूल की वैल्यू क्या है। बाकी आज तक तो वो भी समझ में नहीं आया कि हम स्कूल में 12 साल क्यों पढ़ रहे, बट फर्क इतना है क्या, स्कूल वालों ने आज तक हमें प्रैक्टिकल चीजें नहीं बताई है क्या कि बेटा कल उठ के तू ऐसी क्लास वन तू बड़ा बड़ा ऑफिसर बनने जाएगा, तू मामलतदार बनने जाएगा, तो उसके लिए जो एग्जाम ली जाएगी ना तो उसमें ये चीजें पूछी जाती है, स्कूल वाले हमें इतना नहीं बता रहे। बाकी तो उस टाइम पर भी हम लोग अवेयर हो जाते और ये चीजों को टारगेट कर लेते, ये रियलिटी है ना। तो ऐसी देखो बहुत सारी आपके पास अपॉर्चुनिटीज है, तो आप गुजरात सेक्टर के अंदर भी ऐसी हर वैकेंसी को टारगेट कर सकते हो, बराबर। चलो अब बाकी में देखो ज्यादा और कोई रिक्रूटमेंट के ऊपर नहीं आता हूं, अब मैं सेशन को लगभग लास्ट में वाइंड अप की ओर हम आगे बढ़ रहे हैं, बराबर। चलो तो ये मैंने आपको देखो जनरली क्या किया, ये जो भी अपने 2 से 3 रिक्रूटमेंट थे उसको मैंने आपको अच्छे लेवल पे समझा दिया। अब इसके अलावा देखो और भी रिक्रूटमेंट होता है, जैसे हम बात करते हैं, आपने यूपीएससी का नाम सुना होगा, अब उतना टाइम नहीं है कि मैं ये सब चीजों के बारे में अभी डिस्कस कर पाऊंगा। आपने नाम सुना होगा एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, जो क्या करता है, तो वो सेंट्रल लेवल की जो बड़े बड़े डिपार्टमेंट है, जैसे आपने नाम सुना होगा सीबीआई,
सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, आपने नाम सुना होगा आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो, आपने नाम सुना होगा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट यानी कि इनकम टैक्स ऑफिसर, आपने नाम सुना होगा मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे। तो ऐसे जो सेंट्रल लेवल के बड़े बड़े डिपार्टमेंट है ना, तो उसके अंदर भी हर साल कम से कम 25,000 से लेके 30,000 लोगों का रिक्रूटमेंट होता है, डन। और उनका रिक्रूटमेंट एसएससी थ्रू होता है, पर उसके अंदर भी जो चीजें मैंने आपको बताई ना बैंक एग्जाम्स के अंदर, बस वही चीज होती है। लेकिन पहले तो उस टाइप के भी देखो लोगों को आप मिलिएगा तो पता चले एक इनकम टैक्स ऑफिसर की वैल्यू क्या है, हम बातों से नहीं बता सकते, बट उनका वैल्यू क्या है वो आप एक बार उस लेवल के आदमी को जाके मिलिएगा, तो वहां से आपको जोश मिलेगा, जुनून मिलेगा और एक डेस्परेशन मिलेगा कि सर वास्तव में ऐसा होता है। हाँ ऐसा होता है। हाँ अब देखो सेकंड चीज मैं आपको बता दूं कि अगर कोई बच्चा चाहता है कि सर इसको टारगेट करे तो कैसे तैयारी करे, 2 मिनट बता के सेशन को वाइंड अप करते देखिएगा। तो मैं समझता हूं तब तक देखो तैयारी के लिए ज्यादा कुछ नहीं होता है, आपको थोड़ा सा रूटीन में इनको लाना है, रोज रूटीन में थोड़ा सा प्लान करो कितना टाइम चाहिए आइडियली उसके बारे में बात करता हूँ। देखिएगा जैसे मानो आज हमारे पास साल में 365 दिन है, बराबर। अब 365 में से हम लोग देखो 200 दिन कॉलेज आते हैं, मान लेता हूँ 200 दिन तो आते ही होंगे, है ना। अब एक दिन में मानो आप ऑन एन एवरेज 6 घंटा आ रहे हो, ऑन एन एवरेज 6 घंटा, आने जाने का टाइम वो 2-4 घंटा पढ़ लिया, 6 घंटा पकड़े, पूरे एक साल में कितने हुए 200 × 6 1200 घंटे हुए। और ऐसा अगर हम 4 साल यहाँ कॉलेज में स्पेंड करेंगे तो 4800 घंटे की पढ़ाई। अब इसका खाली आप लोग क्या बताएं, 10%, खाली 10%, यानी कि 4800 का 10% 480 घंटा, 480 आवर्स। अगर ये चीजों के पीछे यहां से लगा देते हो तो मैं आपको 100% श्योरिटी देता हूं कि इट कैन बी योर करियर। बस इतनी मेहनत की आपको यहां जरूरत पड़ेगी, क्योंकि आप इंजीनियर्स बच्चे हो तो आपके लिए ये चीजें कुछ भी टिपिकल नहीं है, वन ऑफ द इजीएस्ट आपके लिए ये जॉब है निकालना, समझना। खाली 400, और मैं समझता हूं देखो कोई कितना भी बड़ा कोई भी कॉलेज में क्यों नहीं होए, अगर पूरे दिन में 24 घंटे के अंदर खाली 2 घंटा भी अपने करियर के लिए निकालता है ना ये चीजों के पीछे, तो आप आने वाले 6 से 7 महीने के अंदर अपने आप को उस लेवल पे प्रिपेयर कर सकते हो जहां आप एक बहुत अच्छा करियर है ना गवर्नमेंट सेक्टर में बना सकते हो। बट लेकिन थोड़ी सी तैयारी, थोड़ा सा प्लानिंग हमें राइट नाउ अभी से करना पड़ेगा, रोज घर पे ज्यादा नहीं लेकिन थोड़ा थोड़ा 2 घंटा 2.5 घंटे का उसके ऊपर प्लानिंग के साथ तैयारी करना स्टार्ट करो। बाकी श्योरिटी है मैं आपको बोलता हूँ 8वें महीने की वो 1 तारीख आपको यहाँ से दिखनी चाहिए, अभी भी हमारे पास 5 महीने जितना बहुत अच्छा टाइम है, आप उसको 100% टारगेट कर सकते। लेकिन देखो होता क्या है कि हमारी मेंटालिटी भी थोड़ी अलग है, हम खाली क्या करते हैं पता है, गुजराती पीपल जैसे आज मैंने समझाया तो हम क्या करेंगे पता है, खाली एग्जाम जब आती है ना, रिक्रूटमेंट आता है ना, उसका खाली फॉर्म भर के छोड़ देते, पर करेंगे क्या जब एग्जाम आएगी ना तब खाली एग्जाम देने जाएंगे, खाली फॉर्म भरना और एग्जाम देने आना, इसके अलावा हमने हमारी लाइफ में उसके लिए 1% भी हमने मेहनत नहीं की। और फिर हम क्या करेंगे पता है, एग्जाम तो दे के आ जाएंगे, फिर जब रिजल्ट आएगा तब वेट करेंगे और चेक करेंगे, और बाद में पता चला कि भाई मेरा तो कहीं नाम नहीं आया, मैं तो सिलेक्ट नहीं हुआ, तो फिर हम डीमोटिवेट हो जाते और हमारे दिमाग में एक ही विचार चलता है क्या कि सर ये तो गवर्नमेंट सेक्टर है, आमा आपनों मेल पड़े नहीं, हम ऐसा सोच लेते हैं। अब वो भी तो सोचो कहां से आपका मेल पड़ेगा, हमने उसके लिए किया क्या, वो भी तो हमें सोचना पड़ेगा ना। खाली फॉर्म भर के एग्जाम दे के आने से अगर सिलेक्शन हो जाता है तो हर बंदा आज गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब ही चाहेगा, किनको जाना पसंद होगा प्राइवेट के अंदर, लेकिन ऐसा नहीं है। तो थोड़ा सा अपना जो है ना विचार है उसको बदलो, एक राइट डायरेक्शन में चलो, वो सबसे ज्यादा। और उसके लिए तो पहले तो आपको संकल्प करना पड़ेगा कि ऐसा कुछ किया जा सकता है, ओके। चलो तो अब बिल्कुल मैं ज्यादा टाइम नहीं ले रहा हूं, लास्ट में अगर आपके कोई क्वेश्चंस वगैरह होगा तो आप लोग डेफिनेटली मुझे चैट बॉक्स में लिख के प्लीज बताइएगा एक बार, ताकि मुझे पता चल जाएगा, बराबर। चलो तो लास्ट में एक छोटी सी मोटिवेशन कोट के साथ मैं सेशन को खत्म करूंगा, और आपके कोई क्वेश्चंस होंगे तो आप मैसेज बॉक्स में मुझे बताइएगा, बराबर। सपने उन्हीं के सच होते हैं जिनके सपनों में जान होती है,
सपने उन्हीं के सच होते हैं जिनके सपनों में जान होती है। यहाँ पंखों से कुछ नहीं होता, यहाँ पंखों से कुछ नहीं होता, यहाँ हौसलों से उड़ान होती है, यहाँ हौसलों से उड़ान होती है। तो हम सब लोगों के अंदर एक ऐसा हौसला होना चाहिए कि बिना पंख भी हम लोग हमारे करियर को बहुत आगे ले जाए और बिना पंख भी हम लोग हमारे करियर को बहुत ऊंची ऊंचाइयों पर ले जाए। तो वैसे सबको मैं हेमंत शार की ओर से अपने करियर के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। आप अपने लाइफ में बहुत आगे बढ़ो। ऑल द बेस्ट एंड बेस्ट विशेस टू यू ऑल ऑफ यू। ओके, थैंक यू सो मच। सेकेंड चीज, लास्ट के अंदर में दोबारा कॉलेज के प्रिंसिपल सर डॉक्टर दमयंती मैडम, देवर्षि नायक सर और सारे बच्चों का तहो दिल से शुक्रिया अदा करूंगा कि आप लोगों ने इतना वैल्यूएबल टाइम निकाला और अपने आप के लिए कुछ चीजें आपने यहाँ से बहुत अच्छी नई चीजें सीखी होगी, बराबर। तो सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। और अब आपके कोई डाउट्स वगैरह हो, कुछ क्वेरीज वगैरह हो तो आप मुझे फटाफट मैसेज बॉक्स में लिखिएगा, या हो सकता है तो आप ऑडियो के थ्रू भी मुझे क्वेश्चंस पूछ सकते हो। थैंक यू सो मच सर फॉर प्रोवाइडिंग सच अ वंडरफुल सेशन टू मेक अवेयर अबाउट अवर स्टूडेंट्स रिगार्डिंग ऑल द गवर्नमेंट जॉब अपॉर्चुनिटीज एंड इट्स इम्पोर्टेंस। आई टेक प्रिविलेज टू कन्वे वोट ऑफ थैंक्स टू मिस्टर हेमंत सर for sparing his valuable time. I would like to thank our Vidya Bharati Trust, Dr. Piyush Jain sir, head of the department, Viral Panchal sir, training and placement officer, Dr. Damyanti ma'am, for organizing this kind of event. I would like to thank our TNP team and all the faculty member for their help and support for successfully execution of this program. Last, thank you so much, dear students, for attending this session. And here we are ending our session. But those who are having questions, please write your question in your chat box so that we can sir can answer the question. In case आने वाले future में अगर situation favor करेगी, तो we will arrange a physical session. वहाँ पर बहुत अच्छी बातें करेंगे. In detail में और थोड़ा मैं समझाने की try करूँगा. बराबर, तो थोड़ा इंटरेस्टिंग भी होगा, मजा भी आएगा। बट अभी क्या है, डिजिटाइजेशन है तो चीजों को फेवर करके मैं कंटिन्यूस बोलता गया, आपसे बिल्कुल पार्टिसिपेशन मैंने लिया नहीं है, बराबर। तो आगे जाके इन फ्यूचर में जरूरत पड़ेगी तो हम लोग एक बार फिजिकली भी मिलेंगे, जहां बहुत सारी बातें करेंगे और बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज है, बराबर। लेकिन अभी मैंने बेस्ट ट्राई किया है कि मिनिमम टाइम में आपको मैक्सिमम आउटपुट कैसे लूंगा। और उसके अलावा भी देखो, अगर और भी आपको करियर के बारे में कोई भी 1% भी क्वेश्चन होता है तो आपको, आप लोग डेफिनेटली हमारे तक पहुंच सकते हो। मैडम से, सर से एक बार कंसल्ट कर लेना तो वो आपको पूरा बता देंगे। और हमारे तक आप डेफिनेटली जुड़िएगा करियर के रिगार्डिंग कोई भी आपका क्वेश्चन हो, चाहे गवर्नमेंट सेक्टर में जाना हो या आगे कहीं पर भी आप देखते हो, तो एक बार जरूर आइएगा, हम लोग डेफिनेटली आपको गाइड करेंगे। Thank you so much, sir. So here we are closing our session and we will join at 2 p.m. for the next session. Thank you. Yeah. Thank you. Thank you.